अलग अलग टेस्ट कर कर के पैरेट खाना खा रहा है। जो इसको पसंद आ रहा है वही। इनकी छोटी छोटी पूँछ है, लगता है ये बच्चे हैं। और ये एंग्री बर्ड आ गई है। ये और भी आ गए हैं पैरेट, कौवा भी आ चुका है। और पैरेट, एंग्री बर्ड सब खाना खा रहे हैं।